जो घर बनाया था, तुमसे इतने समझो के जो आपने घोंसला दिया किया। कर दिया। सब बर्बाद कर दिया। इश्क में सब बर्बाद कर दिया। मिट्टी से पैदा हुआ था, मिट्टी बनना चाहते वही थे। हमारे जीवन में वही थी। सच। हमारे जीवन में आगे हमें सही राह दिखाई। उनके दिल के आधे बहुत ही भावना है। भगवान जीवन में उनको सही दिशा दिखाई। को छोड़कर अपनों को छोड़कर इस पृथ्वी के सच्चे मुझे आपका संभव है। मैं घर को बसाया, उसका परिवार बनाया और